क्या आप सूखी खांसी से परेशान हैं? आपको अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, छाती में जकड़न है, आपका कफ बाहर नहीं आ रहा है और आपको सांस बहुत फूल रही है। ऐसे में आप यूज़ कर सकते हैं सिरप आस्ताखाइन, जिसमें आपको मिल जाता है टर्ब्यूटालिन, ब्रोमोहेक्सिन एंड गुआफेनिज्म। टर्ब्यूटालिन ये आपको सांस लेने की दिक्कत को कम करेगा, ठीक है। ब्रोमोहेक्सिन इसमें ये है जो कि आपके कफ को बाहर निकालेगा, और गुआफेनिज्म ये आपके म्यूकस को यानी कि बलगम को पतला करेगा और बाहर निकालने में मदद करेगा। तो ये तीनों ही कंटेंट मिला के इस सिरप को आप 5 से 8 या 10 ml तक मैक्स दिन में 3 बार ले सकते हैं, 5 से 7 दिनों के लिए। टिल ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। टिल देन के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। बाय।